आपके पार्टनर को अगर कराटे आते हैं तो आपकी नींद बिल्कुल खराब हो जाती है। मगर कराटे आते क्यों हैं? एक्चुअल में कराटे आने की सबसे वजह और सबसे बड़ा कारण जो है वो मोटापा होता है। उसके अलावा और भी बहुत सारी बीमारियां हो सकती हैं, कार्डियोवैस्कुलर डिजीजेज में या डायबिटीज के मरीजों में भी कराटे आने लगते हैं क्योंकि उनका वजन बढ़ जाता है। मगर इसका इलाज बहुत सरल है। अगर आप ध्यान दें तो अपना मोटापा कम करें और उसके अलावा कुछ डायग्नोस्टिक टेक्निक से आप पता लगा सकते हैं कि कराटे आने का कारण क्या है, जिसमें स्लीप स्टडी करके आप कराटे आने का कारण भी पता लगा सकते हैं।